देखो जो भी यहाँ पे आता है पहले होस्ट थोड़ा रोस्ट करता है. अरे हाँ, आई होप यू गाइज आर रेडी. हम रेडी है, 1 साल से हो रहे हैं हम लोग रोज. बट नहीं, आशीष चंचलानी एवरीवन, ये इतने दिनों से गायब है यूट्यूब से. यार मैं थोड़ा टाइम गायब हो जाता हूँ ना, मेरे को कमेंट आने लगते हैं कि भाई का डाउनफॉल शुरू हो गया. आपको भी आते ही होंगे. भाई मेरे को आते, मैं तो बोलता हूँ देखो भाई, पहला सीजन भुवन से शुरू किया, दूसरा सीजन आशीष से किया, डाउनफॉल तो है. अरे